हर अपने शो में सारा टाइम अपनी पैंट ऊपर करता रहता है। तू इतने शोज करता है, इतना पैसा कमा लिया तूने, तू एक बार टाइम निकाल के अपने नाप के कच्छे क्यों नहीं सिलवा लेता? थैंक यू, आपका ये उपकार जिंदगी भर याद रहेगा मुझे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। ओवरसाइज कपड़ों का फैशन है, इसका मतलब ये नहीं कि शरीर के हर छोटे अंग पे आप ओवरसाइज समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?